हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल हेल्थ मेडिसिन। आज के हमारी इस वीडियो में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको खांसी से निजात पाने के लिए एम्ब्रोलाइटियस सिरप का रिव्यू देने जा रहा हूं, तो कृपया आप हमारे इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो सबसे पहले मैं जान लेना चाहता हूँ या आपको बता देना चाहता हूँ कि एम्ब्रोलाइट सिरप के क्या फ़ायदे और क्या साइड इफ़ेक्ट और क्या डोजेस और क्या इसके इंग्रेडिएंट्स हैं। तो सबसे पहले हम आपको फ़ायदे के विषय में बता देना चाहते हैं। तो इसके फ़ायदे जैसे सूखी खांसी आने अगर आ रही है तो इसके दूसरा सिरप आता है एम्ब्रोलाइट डी। यदि आपको जैसे ब्रांकोडायलेटर माइकोलिटिक जैसे बलगम वाली आपको खांसी आ रही है तो वहाँ पे इस सिरप का आप प्रयोग कर सकते हैं। और जैसे आपके कफ जाम है और आपको सर्दी वाली खांसी है और बार बार खांसी आ रही है, आपको शाम को खांसी आ रही है, सुबह में खांसी आ रही है, तो वहाँ पे इस सिरप का आप प्रयोग कर सकते हैं। तो बहुत ही अच्छी इसकी फ़ायदे हैं आपके खांसी में। तो अब बात कर लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के विषय में। तो इसके साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा कुछ नहीं होते हैं, लेकिन आपको कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। यदि आपको आपकी खांसी से संबंधित न होकर कोई और आपको आपके बॉडी में मूवमेंट या कुछ आपको दिख रहा है तो वहाँ पे इस सिरप का प्रयोग करना बंद कर दें और अपने स्थानीय डॉक्टर से संपर्क करें। जैसे आपके बॉडी पे लाल लाल चकत्तों का पड़ना और स्किन रैशेस होना और खाना का अपच होना और ईचिंग होना और बाल का झरना और बहुत सी साइड इफ़ेक्ट हैं जो आपको दिखें, तो आप इस मेडिसिन का प्रयोग करना बंद कर दें और अपने स्थानीय डॉक्टर से संपर्क करें। तो फ्रेंड्स, अब इसके कुछ सावधानी भी हो सकती हैं। जैसे आप इस सिरप का प्रयोग करने से पहले कुछ दवाएं या आप कुछ रोग हैं आपको पहले से, तो आपको इस सिरप का प्रयोग करने से पहले अपने स्थानीय डॉक्टर से संपर्क कर लेना चाहिए। तो फ्रेंड्स, कुछ चेतावनी भी है, जैसे कि इस सिरप का प्रयोग करते समय आप जैसे ज़्यादा इस सिरप को ना पिएं और इस सिरप का प्रयोग करके आप वाहन को ना चलाएं। और बहुत से इसके जैसे फ़ायदे बहुत सी अच्छे अच्छे हैं। और इसके क्या डोजेज़ हैं अब उसके विषय में जान लेते हैं। तो इसको सिरप का प्रयोग करने से पहले आपको भोजन अवश्य कर लेना चाहिए। भोजन के बाद ही इस सिरप का प्रयोग करना चाहिए। इस सिरप को शेक वेल बिफोर बोले तो आपको इस सिरप को हिला के प्रयोग करना है। और इस कैप से या इस कैप में लगा रहता है एक कैप जिसमें 5 ml या 10 ml लिखा हुआ होता है। तो उस कैप से आपको इसको 10 ml सुबह दोपहर शाम 3 टाइम देना चाहिए। वो भी जो एज हो वो 12 साल के ऊपर का एज हो। यदि आप 10 साल के लिए देना चाहते हैं तो इस सिरप का प्रयोग आप 7.5 ml सुबह दोपहर शाम 3 टाइम कर सकते हैं। यदि आप 5 साल 6 साल 7 साल बच्चों को दे रहे हैं तो 5 ml इसका प्रयोग करना चाहिए, वो भी सुबह दोपहर शाम। और फ्रेंड्स, इसके पीने के बाद आपको जल जो है 1 घंटे के बाद ही पीना चाहिए। तो फ्रेंड्स, इसके कंपोजिशन क्या है अब उसको भी देख लेते हैं। तो इसके कंपोजिशन एम्ब्रोक्साल, टर्बुटालिन, गफेनेंसिन और मेंथाल सिरप है, जो कि इसमें कितनी मात्रा में मिलाया गया है यहाँ पे आप देख सकते हैं बॉक्स पे। और इसकी कंपनी की बात कर लेते हैं तो कि इस कंपनी की मेडिसिन है जो कि बहुत सी अच्छी कंपनी है, जो आप जानते हैं, टैबलेट इंडिया लिमिटेड। तो ये पेटेंट मेडिसिन ही बनाती है। तो फ्रेंड्स, इस मेडिसिन को आप इजीली किसी भी केमिस्ट शॉप पर या ऑनलाइन ले सकते हैं। यदि आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को शेयर भी करें, जिससे और भी लोगों को फ़ायदा हासिल हो सके। यदि आप मेरे वीडियो पे नए हैं तो मेरे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। आपने वीडियो को लास्ट तक देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।